ठाकुर हूं फाड़ के रख दूंगी। कहने वाली छत्राणी पर गर्व हमें ठाकुर पर भी और स्वाभिमानी ठाकुरानी पर। तेवर था लक्ष्मी बाई सा, आक्रोश दिखाया चंडी सा। अभिमान का भी अभिमान बढ़ा जब मान चढ़ा स्वाभिमानी पर। आस्था सिंह के तेवर को मुद्दा बनाकर ब्राह्मणों के प्रति हमदर्दी दिखाने वाले दोगलों, जब बीएचयू की दीवारों पर लिखा गया कि ब्राह्मण तेरी कब्र खुदेगी और जेएनयू में लिखा गया कि ब्राह्मण बनिया भारत छोड़ो, तब तुम्हारी संवेदना कहां मर गई थी? तुम ये भूल गए हो कि क्षत्रियों ने देश को आजाद कराने के लिए कितना बड़ा बलिदान दिया है। क्षत्रिय हमारे देश की आन बान और शान रहे हैं और हमेशा रहेंगे। जय भारत, जय भवानी।